प्रेज द लॉर्ड एवरीवन। मैं प्रोफेटिस डॉक्टर मैगदलीन। आज प्रभु ने मुझे जो गाइडेंस दिया उसी रेवलेशन और गाइडेंस के जरिए से मैं प्रेयर करना चाहूँगी। अगर हम आजकल देखें तो वायरल फीवर, कोल्ड एंड कफ बहुत लोगों को चपेट में लाया है। और पहले वायरल फीवर जो होता था उसमें लोग घर में एक सिंपल सी दवाई, बुखार की दवाई खाने से भी ठीक हो जाते थे। लेकिन अभी जो वायरल फीवर और कफ एंड कोल्ड भी हो रहा है वो बहुत दिन तक लोगों को परेशान कर रहा है और इतना तेज़ी से फैल रहा है और इतना सीरियस कंडीशन में ला रहा है कि लोग वायरल के वजह से एडमिट हो रहे हैं और कई लोग अपना जान भी गंवा रहे हैं। और इवन कि बच्चे लोगों को इस बार जैसे कॉफ होता है तो महीने भर तक लास्टिंग है और लोग परेशान भी हैं कफ एंड कोल्ड के वजह से। और मैं तो बिलीव करती हूँ खुदाबंद सामर्थ्य और हम इस मसीह के नाम में सामर्थ्य और बाय फेथ हम जो प्रेयर करते हैं और प्रभु उस प्रार्थना को सुनते हैं और चंगाई देते हैं। और मैं उन सभी लोगों के लिए आज प्रेयर करना चाहूँगी कि प्रभु उन सभी लोगों वायरल फीवर से राहत दे। हालेलुया। ओ री बालाबा शेखेरे बेरे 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 बे, ओ री बालाबा शेखेरे बेरे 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 बे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। स्तुति महिमा और प्रशंसा के योग्य परमेश्वर, तेरे नाम की स्तुति महिमा और बड़ाई हो परमेश्वर पिता। प्रभु तूने जो सुंदर समय दिया कि मैं आज प्रेयर कर सकूं। जो कोल्ड कफ एंड वायरल के वजह से ग्रसित है परमेश्वर, परेशानी झेल रहे हैं, जीवित खुदाबंद तेरे नाम में चंगाई है। योर नेम इटसेल्फ इज यहोवा राफा द गॉड हू हेल्स। आपके नाम हीलर है परमेश्वर पिता और आप सामर्थ्य सर्वव्यापी परमेश्वर है। इसी वक्त प्रार्थना करते प्रभु, जो कोई लोग वायरल के वजह से कोल्ड एंड कफ के वजह से परेशानी झेल रहे हैं परमेश्वर, तू उन जब इस वीडियो को देखेंगे परमेश्वर, इस प्रार्थना को सुनते हैं परमेश्वर, तेरी सामर्थ्य आत्मा कार्य करे और पूरी रीति से उन सब लोगों को बचा के रखना और चंगाई उसी वक्त देना परमेश्वर पिता। थैंक यू जीसस फॉर हियरिंग माय प्रेयर इन जीसस नेम, आमीन।